So today's class is about postpartum hemorrhage. Okay? So postpartum means after delivery. So whatever bleeding that occurs after delivery is the postpartum hemorrhage. So coming to the definition, what is the definition of postpartum hemorrhage? Any amount of bleeding that is in excess of normal after delivery is known as postpartum hemorrhage, or the blood loss into or from the genital tract after the delivery of the baby up to the end of puerperium that hampers or threatens the woman's hemodynamic stability. What is the duration of puerperium? 6 weeks or 42 days. Okay. So any amount of bleeding that is occurring in that duration, which is excess of the normal, is known as the postpartum hemorrhage. So again, it can be divided into immediate, early and late postpartum hemorrhage. So there are different definitions. First definition is given by WHO, which says that the blood loss is more than 500 ml within 24 hours of birth, and severe postpartum hemorrhage where the blood loss is more than 1000 ml in the first 24 hours. Then there is ACOG definition, where the blood loss of more than 1000 ml accompanied by signs and symptoms of hypovolemia. What are the signs and symptoms of hypovolemia? Tachycardia and hypotension. है ना, blood loss ज्यादा होता है तो क्या होता है, pulse rate fast हो जाती है और blood pressure fall होने लग जाता है. Then RCOG, that is Royal College of Obstetrician and Gynecologist, जो कि UK का होता है. So there is minor PPH, that is up to 1000 ml, and major PPH, that is more than 1000 ml. तो roughly अपन क्या कह सकते हैं कि normal delivery में 500 ml से ज्यादा और cesarean में 1000 ml से ज्यादा blood loss होता है, that is considered as postpartum hemorrhage. So then again, coming to the primary PPH. Primary PPH occurs within 24 hours of the birth of the baby. Now it is again divided into two: third stage hemorrhage and true PPH. Third stage hemorrhage occurs before the expulsion of the placenta, while true PPH occurs subsequent to or after the delivery of the placenta. While secondary PPH occurs after 24 hours, but during the duration of the puerperium. This is also known as the late or the puerperial hemorrhage. So, isko divide kyun kiya hai? Because the causes are different. Primary PPH is mainly because of atonicity or traumatic, and secondary PPH can be due to infection, due to sloughing of the clots from the vessels. ठीक है, इसके causes अलग होते हैं, उसके causes अलग होते हैं, इनको इसलिए दो parts में divide किया है, primary and secondary PPH. Primary PPH occurring within 24 hours of delivery and secondary PPH occurring beyond 24 hours of delivery. Primary again divided into true and third stage hemorrhage. Now, what are the causes? The causes are again classified into four T's. First is atonicity or loss of tone. Atonicity or loss of tone is uterus is made a muscular hollow organ. ठीक है, इट इज मेड ऑफ मसल्स. मसल्स में क्या होती है, टोन होती है. दे आर एबल टू कॉन्ट्रैक्ट. इफ आफ्टर द डिलीवरी ऑफ द बेबी और द डिलीवरी ऑफ द फीटस द यूट्रस इज नॉट एबल टू कॉन्ट्रैक्ट, तो क्या होगा, मसल्स रिलैक्स रहेंगे, तो मसल्स के बीच में क्या रन करती है, ब्लड वेसल्स. सो द ब्लड वेसल्स विल नॉट बी, द ब्लड विल कंटिन्यू टू फ्लो थ्रू दीज ब्लड वेसल्स एंड द प्लेसेंटल साइट विल रिमेन रिलैक्सड एंड द ब्लड विल कंटिन्यू टू flow through this placental site and postpartum hemorrhage will occur. This is known as the atonic PPH, and this is the cause of 80% of the postpartum hemorrhage. The most common cause of postpartum hemorrhage is atonicity, where the uterus is not contracting after the delivery of the fetus. Second is traumatic. Traumatic is due to lacerations or hematomas. Ab kahan ke trauma ho sakte hain? पेरिनियल इंजरी हो सकती है, वेजाइनल लैसरेशन हो सकते हैं, सर्वाइकल ट्रॉमाज हो सकते हैं, एंड इवन द रप्चर ऑफ द यूट्रस. ऑल दीज कम अंडर द कैटेगरी ऑफ ट्रोमैटिक पीपीएच. ट्रोमा ऑफ द पेरिनियम, ऑफ द वेजाइना, ऑफ द सर्विक्स, ऑफ द यूट्रस, ऑल दीज कम अंडर द ट्रोमैटिक पीपीएच. देन टी फॉर टिश्यू और रिटेन टिश्यू. कभी कभी क्या होता है, वेन वी आर एक्सट्रैक्टिंग द प्लेसेंटा, then some succinctuate lobe is left behind, yeah, we are pulling at the placenta before the complete separation, so the placenta is torn and some cotyledon is left behind, so
this will not allow the uterus to contract properly, and this will result in PPH. This is responsible to 3 to 5% of the PPH. This is known as the PPH due to retained tissue or retained products of conception, also known as RPOC. So this is the third cause of PPH. And then there are the coagulopathies. The patient may be in DIC, she may have the thrombocytopenias, she may have some clotting disorders. So this is the fourth cause, major cause of PPH. So due to tone, due to trauma, due to retained tissue, and due to thrombin deficiencies or coagulopathies, these are the causes of postpartum hemorrhage. Now, what are the causes of atonicity? Ab atonicity sabme to nahi hoti, kisi kisi particular patient mein hoti hai. So there are certain predisposing causes. First of all is grand multipara. Grand multipara is para 4 or more. ठीक है, जिसका चौथा या पांचवा बच्चा है या उससे ज्यादा पैरिटी है, तो शी कैन हैव एटोनिसिटी. क्यों? क्योंकि बार बार प्रेगनेंसी हो रही है, बार बार डिलीवरीज हो रही है, तो यूट्रस के जो मसल्स होते हैं वो दे हैव अ टेंडेंसी टू रिलैक्स एंड नॉट कॉन्ट्रैक्ट आफ्टर डिलीवरी. ओवर डिस्टेंशन ऑफ द यूट्रस एज इन केस ऑफ मल्टीपल प्रेगनेंसीज, 9 महीने तक दो बच्चे रहे उसके अंदर बहुत ज्यादा ओवर डिस्टेंडेड रहा, तो इट विल फेल टू कॉन्ट्रैक्ट प्रॉपरली आफ्टर द डिलीवरी. What are the other causes of over distension? Polyhydramnios, AFI 20 and more, or large macrosomic baby as in case of diabetes. So it will fail to contract. Malnutrition and anemia, the muscles are not powerful enough, they are not able to contract properly. Antepartum hemorrhage is also a cause of atonicity because the general condition of the patient is not good. She is having antepartum hemorrhage, she is having placenta previa or abruption. Or precipitate and prolonged labor also lead to muscle exhaustion and muscle is not able to contract. Uterine muscles are weakened. So this will lead to atonicity of the muscles and lead to atonic type of postpartum hemorrhage. So these are the predisposing factors which will lead to postpartum hemorrhage. So ye conditions kyun bataye? Because in these cases you have to be cautious. Thus these patient can go in एटोनिक पीपीएच. सो हमें क्या करना चाहिए? दिस पेशेंट शुड बी डिलीवर्ड इन प्रॉपर टर्शरी सेंटर्स, ब्लड शुड बी अरेंज, है ना, कंसेंट शुड बी टेकन. ये सारी चीजें पहले से रेडी होनी चाहिए हमारे पास. आईवी कैनुला शुड बी पुट, आईवी लाइन शुड बी सिक्योर्ड ऐसे पेशेंट्स के अंदर. ये नहीं कि भाई हम फिफ्थ ग्रेविडा सिक्स ग्रेविडा ये तो इजिली डिलीवर हो जाएगी. ऐसे पेशेंट में वी शुड बी वेरी वेरी कॉशियस दैट पोस्टमार्टम हेमरेज कैन बी अ कॉम्प्लिकेशन. अदर कॉजेज आर एनेस्थीजिया. सपोज हमने हेलोथेनिया इथर एनेस्थीजिया दे रखा है किसी कंडीशन के लिए, सो दीज पेशेंट्स आर ऑल्सो प्रोन टू पोस्टमार्टम हेमरेज. सिजेरियन के लिए अगर जनरल एनेस्थीजिया यूज करते हैं तो पोस्टमार्टम हेमरेज के चांस ज्यादा रहते हैं एज कम्पेयर टू स्पाइनल या रीजनल एनेस्थीजिया. ठीक है, देन इनजुडिशियस यूज ऑफ ऑक्सीटोसिन, मसल्स विल बिकम एग्जॉस्टेड, द यूट्राइन मसल्स विल बी एग्जॉस्टेड, देन पीपीएच विल बी मोर. मेलफॉर्मेशन ऑफ यूट्रस, इफ यूट्रस के मसल्स के बीच में फाइब्रॉइड है, सेप्टा है, देन द कॉन्ट्रैक्शन विल बी पुअर एंड चांसेस ऑफ पीपीएच विल बी मोर. मॉर्बिडली एडेरेंट प्लेसेंटा एंड यूज ऑफ टोकोलिटिक्स, टोकोलिटिक्स दे कॉज मसल रिलैक्सेशन. ठीक है, सो अगेन कॉन्ट्रैक्शन विल बी पुअर. वॉट आर द यूट्रो टोकोलिटिक्स? निफेडिपिन, मैग्नीशियम सल्फेट एंड आइसोक्सुप्रीन, रिटोड्रीन, दीज विल लीड टू relaxation of the uterine muscles and postpartum relaxation of muscles and PPH. So these are the causes of atonicity. Next slide, Mary. Then there is the mismanaged third stage of labor. As we have already talked that if there is sudden attempt to deliver the placenta before the complete separation of the placenta, if you are pulling at the placenta, kneading with the uterus before the complete separation of the placenta, then there will be increased chances of PPH. What are the signs of placental separation? Fresh gush of bleeding. Then there is
lengthening or permanent lengthening of the cord which will not retract back on suprapubic pressure. Then there is a lump in the suprapubic region. So we should wait for these signs before pulling at the placenta. Okay. Then old age, obesity and previous history of PPH also lead to increased chances of postpartum hemorrhage. Then causes of the traumatic PPH. Blood loss can occur from the episiotomy wound, from the cesarean section site, and again we know that from the cervical tear, from the vaginal tear and from the perineal lacerations. Bleeding can occur from these sites. Retained tissue we have already discussed, from the leftover bits of placenta like the cotyledons and the membranes, or sometimes they can be blood clots in the uterine cavity which will prevent the uterus from contracting. Then there can be coagulopathies. Coagulopathies can be acquired or they can be inherent coagulopathies in the patient. She may be previously suffering from conditions like von Willebrand disease or coagulopathies, or she may have acquired these conditions in pregnancy, like from HELLP syndrome and preeclampsia, from jaundice of pregnancy, from abruptio placentae. है ना, pregnancy की complications से भी उसको abnormalities हो सकती हैं coagulation की, और हो सकता है कि pre-existingly she was having some clotting defect, ITP, TTP कुछ हो उसको, या हो सकता है उसको कोई डेंगी वगैरह हो, इस तरह की कोई condition हो जिसकी वजह से उसको कोई clotting defect हो. Clotting defect can be from any reason, but it will result in postpartum hemorrhage. ठीक है, clotting defect में clotting factor deficiencies, platelet defects सारे आ जाएंगे. Then there is secondary PPH. Secondary PPH हमने क्या बताया था? After 24 hours and any time in purpureum. Again, these can be leftover products of conception from endometritis. What is endometritis? That is infection of the endometrial cavity. इसमें क्या होगा कि clots बन गए blood vessels के ऊपर, but due to collection of infection and septic material, these clots will dislodge and there will be secondary hemorrhage. Okay? Then there can be placental side trophoblastic tumor and AV malformation formation. So these are the causes of secondary PPH. ठीक है, clot बन गया था, सब ठीक था, but infection की वजह से वो friable हो गया और dislodge हो गया और अब bleeding start हो गई, या placental side trophoblastic tumor हो गया which has a tendency to bleed. So these will result in postpartum secondary PPH. So there is excessive amount of bleeding and patient can go in shock. Postpartum hemorrhage can be classified into class 1, 2, 3 and 4. So blood loss is up to 15% of the circulating volume, 15-30%, 30-40% and more than 40% of the circulating the blood volume. In class 1, the blood pressure will be normal, but the patient can feel palpitation and lightheadedness. Okay? In class 2, there will be slight decrease in blood pressure. In class 3, there will be significant decrease. And in class 4, the blood pressure will be less than 70 mmHg systolic. Okay? So, slowly and slowly we can see that there is development of tachycardia. And in the class 4, the patient will go into air hunger and anuria and collapse. एन्यूरिया क्या होता है? वेन अब किडनी क्या होता है? वाइटल ऑर्गन होती है ना, तो वेन द ब्लड सप्लाई टू द वाइटल ऑर्गन इज कट, देन दिस इज शॉक. ठीक है, पहले बॉडी क्या करती है? ब्रेन है, किडनी है, इनको ब्लड सप्लाई मेंटेन करना चाहती है. तो क्या होता है कि टैकीकार्डिया होता है, सो दैट एटलीस्ट वाइटल ऑर्गन आर सप्लाइड. और जब वाइटल ऑर्गन को ब्लड सप्लाई कट हो जाएगी, देन इट इज अ वेरी सीवियर ग्रेड. एंड वंस द किडनी गोज इन एन्यूरिया, व्हाट हैपेंस इज एक्यूट ट्यूबुलर नेक्रोसिस, है ना, एंड देन द पेशेंट विल हैव टू गो फॉर डायलिसिस. अब कभी ये किडनी वापस आ भी जाती है, कभी नहीं भी आती, और नहीं आती तो दैट बिकम्स एन इरिवर्सिबल कंडीशन, इरिवर्सिबल शॉक, एंड आफ्टर दैट द रिकवरी बिकम्स, द चांसेस ऑफ रिकवरी आर वेरी लेस. अब इसको प्रिवेंट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? वी विल हैव टू गिव सिम्टोमेटिक एंड सपोर्टिव मैनेजमेंट. फ्लूइड लॉस को रिप्लेस करना पड़ेगा. बेस्ट थिंग क्या होगी इसको रिप्लेस करने के लिए? ब्लड. पर जब तक ब्लड नहीं आता तब तक क्या देना होगा? कोलॉइड्स एंड क्रिस्टलॉइड्स. सबसे अच्छा क्रिस्टलॉइड्स है, कोलॉइड्स भी दे सकते हैं, फिर ब्लड आ जाएगा तो ब्लड. और सेकेंड चीज हमें जो करनी, दैट इज टू स्टॉप द ब्लीडिंग. ठीक है,
So मेंटेनेंस एंड करेक्शन ऑफ दिस ब्लीडिंग, ये दो चीजें हमें करनी है जिससे कि क्लास वन से पेशेंट क्लास फोर में ना पहुंच जाए, ठीक है। अगर हम टर्शियरी सेंटर पे हैं तो हम मैनेज करेंगे, अगर हम पेरिफेरी पे हैं तो हम पेशेंट को सपोर्टिव ट्रीटमेंट के साथ ट्रांसपोर्ट करेंगे टर्शियरी सेंटर पे, ठीक है। सो एंटीनेटली व्हाट कैन बी डू टू प्रिवेंट एंड मैनेज द पीपीएच, अगर हमें पता है हाई रिस्क ग्रुप में पेशेंट है, ग्रैंड मल्टीपैरा है, ट्विन प्रेगनेंसी है, पॉलीहाइड्रोमनियोस है, सो वी विल स्क्रीन दीज हाई रिस्क पेशेंट्स, वी विल डू अ ब्लड ग्रुपिंग सो दैट वी नो दैट इफ पीपीएच अकर्स एटलीस्ट हमें ब्लड ग्रुप पता हो पेशेंट का, ठीक है। प्लेसेंटा लोकलाइजेशन सो दैट वी नो इफ द पेशेंट इज प्लेसेंटा प्रीविया, वी शुड नो दैट दीज पेशेंट्स कैन गो इन पीपीएच, ओके। एंड करेक्शन ऑफ एनीमिया एंड प्री एग्जिस्टिंग मैलन्यूट्रिशन शुड बी डन। इंट्रापार्टम एक्टिव मैनेजमेंट ऑफ थर्ड स्टेज शुड बी डन एज अ रूटीन। एक्टिव मैनेजमेंट ऑफ थर्ड स्टेज ऑफ लेबर पढ़ा होगा ना, नॉर्मल लेबर में, दैट शुड बी डन एज अ रूटीन। एक्सप्लोरेशन ऑफ यूट्रो वजाइनल कैनाल इन डिफिकल्ट डिलीवरीज, अगर आपने फोर्सेप लगाए हैं, वैक्यूम लगाए हैं, देन यू शुड लुक फॉर सर्वाइकल टीयर, वजाइनल टीयर, यू शुड लुक फॉर रिटेन प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन एट द टाइम ऑफ डिलीवरी, जिससे पोस्टपार्टम हेमरेज ना हो। ऑब्जर्व द पेशेंट फॉर फर्स्ट टू आवर्स आफ्टर डिलीवरी, जिससे कोई हिमाटोमा ना बन जाए, अगर कोई पीपीएच हो तो अर्ली डायग्नोसिस हो जाए। ऑब्स्टेट्रिक एनेस्थीसिया शुड बी गिवन बाय द एक्सपर्ट ऑब्स्टेट्रिक एनेस्थेटिस्ट सो दैट दिस मिसमैनेजमेंट शुड नॉट बी डन। एंड प्लेसेंटा एंड मेम्ब्रेन शुड ऑलवेज बी एग्जामिन फॉर द सो दैट दे आर कंप्लीट, एंड इफ देर इज एनी ब्रोकन पार्ट ऑफ प्लेसेंटा सीन देन वी शुड एक्सप्लोर द यूट्राइन कैविटी टू रिमूव एनी रिटेन बिट्स। Postpartum active management of third stage of labor, we have to administer 10 unit oxytocin after delivery of anterior shoulder and within 1 minute of delivery of the fetus, this you already know, and controlled cord traction should be done to remove the placenta, and immediately after that uterine massage can be done. Now the management of PPH. Management of PPH, first of all if you are seeing that there is PPH, first of all you have to call for help. Whatever personnel are available, you should call them. You should put two large bore IV cannula so that fluid can be given fast. If bladder is full, that needs to be evacuated and the self-retaining catheter is put. Self-retaining catheter kyun dalte hain? K90 kyun nahi dal dete? Jisse aage bhi output ka measurement ho sake. Patient anuria mein to nahi ja rahi, hame pata chal sake. Theek hai? To ek baar mein self-retaining catheter डाल देते हैं। ब्लड सैंपल शुड बी टेकन फॉर सीबीसी, ब्लड ग्रुपिंग एंड प्रोसमेज, एंड सो दैट वी नो द इनिशियल हीमोग्लोबिन, अगर आगे हीमोग्लोबिन फॉल हो रहा है तो हमें पता चल जाएगा, और ब्लड क्रॉसमैच के लिए भिजवा देते हैं, एंड अरेंजमेंट ऑफ ब्लड शुड बी डन। पल्स बीपी शुड बी मॉनिटर्ड, एंड आफ्टर दैट वी विल सी वेदर द प्लेसेंटा हैज सेपरेटेड और नॉट, प्लेसेंटा इज रिमूव्ड और नॉट, वेदर इट इज थर्ड स्टेज हेमरेज और इट इज ट्रू पीपीएच। देन वी विल क्विकली लुक फॉर द यूट्रस वेदर इट इज कॉन्ट्रैक्टेड और नॉट, वो कैसे पता चलता है यूट्रस कॉन्ट्रैक्टेड है कि नहीं, फंडस को हाथ लगा के देखते हैं कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। इफ द यूट्रस इज कॉन्ट्रैक्टेड देन क्विकली लुक फॉर द ट्रोमैटिक पीपीएच, कैसे देखेंगे, पेरिनियम पे देखो, स्पेकुलम डाल के वजाइना में देखो, है ना। सर्वाइकल टीयर के लिए कैसे देखते हैं, स्पंज होल्डिंग फोर्सेप्स से पकड़ के अच्छे से लाइट डाल के और एक असिस्टेंट की हेल्प ले लो, है ना, एंड लुक ऑल द ऑल 360 डिग्री पूरी सर्विक्स को देखो, ठीक है। एंड देन पुटिंग अ कॉनिकल हैंड इनटू द यूट्रस, यू हैव टू एक्सप्लोर फॉर द रिटेन प्रोडक्ट्स इन द यूट्राइन कैविटी, इफ एनी टीयर इज देयर यू हैव टू स्टिच इट विद द विक्रल 1 नंबर और 1 0 टू गिव हीमोस्टैटिक सूचर्स, सो यू हैव टू रूल आउट द ट्रॉमा। ठीक है, सो वी हैव टू मैनेज द ट्रोमैटिक पीपीएच, इफ इट इज नॉट ट्रोमैटिक देन इट इज एटोनिक। ठीक है, फॉर द मैनेजमेंट ऑफ एटोनिक पीपीएच, फर्स्ट ऑफ ऑल देयर आर द मैकेनिकल मेथड। मैकेनिकल मेथड इज बाय यूट्राइन मसाज, इन विच वन हैंड इज पुट इन अ फिस्ट शेप मैनर इन द एंटीरियर फॉर्निक्स एंड द अदर हैंड इज पुट ओवर द बिहाइंड द फंडस ऑफ द यूट्रस ओवर द एब्डोमेन। एक तो आगे से डालते हैं एंटीरियर फॉर्निक्स में और एक पीछे से डालते हैं ओवर द
पोस्टीरियर बिहाइंड द फंडस. इससे क्या होगा, यूट्रस एंटीवर्ट हो जाएगा, तो क्या होगा कि जो यूट्राइन वेसल्स है ना वो भी ऐसे किंक हो जाएंगी, तो ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी और फंडस आपके दोनों हाथों के बीच में आ गया, तो उसको अपन मसाज कर देते हैं टू मेक इट कॉन्ट्रैक्ट. ठीक है, मसल स्टिमुलेट होंगी तो वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, और दूसरा जो यूट्राइन वेसल्स है ऐसे जा रही है ना साइड से, वो किंक हो जाएंगी, तो उनमें से ब्लड फ्लो कम हो जाएगा, तो देर विल बी ब्लीडिंग विल बी डिक्रीज एंड द मसल्स विल कॉन्ट्रैक्ट. देन व्हाट आर द फार्माकोलॉजिकल मेथड फॉर द मैनेजमेंट ऑफ पीपीएच, क्या क्या ड्रग्स यूज होती है, कार्बोप्रोस्ट यूज होती है, दैट इज PGF2 alpha. ठीक है, वॉट इज द रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड वॉट इज द डोज, इट इज गिवेन एज अ इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन, नेवर एज अ आईवी इंजेक्शन, नेवर. ठीक है, द थेरेप्यूटिक डोज इज 250 माइक्रोग्राम, प्रोफाइलेक्टेड डोज इज 125 माइक्रोग्राम, इट कैन बी रिपीटेड एवरी 20-25 मिनट्स अप टू 6 डोजेस. ठीक है, देन देर इज मेसोप्रोस्ट यूज कर सकते हैं टैबलेट, थेरेप्यूटिक डोज इज 1000 माइक्रोग्राम मेसोप्रोस्टोल, इट इज गिवन पर एक्टली, टैबलेट आती है ना. ठीक है, ऑक्सीटोसिन दे सकते हैं, यूट्रोटोनिक होता है, अप टू 40 इंटरनेशनल यूनिट इन 1 लीटर आईवी सॉल्यूशन कैन बी गिवन. ठीक है, आजकल कार्बिटोसिन भी आता है, इसका कंजीनियर है, विच कैन बी गिवन डायरेक्ट आईवी. ठीक है, बट ऑक्सीटोसिन इज गिवन एज अ आईवी इन्फ्यूजन. ठीक, मेथर्जिन भी देते थे पहले, मिथाइल एर्गोमेटिन, पर आजकल कम देते हैं, 0.2 IM, IV या IM देते हैं, 0.2 मिलीग्राम. ठीक है, ऑल दीज आर द यूट्रोटोनिक ड्रग्स विच आर गिवन फॉर द ब्रिंगिंग अबाउट द यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन. देन देर इज द टेम्पोनेट, टेम्पोनेट इज गिवन बाय द बलून लाइक डिवाइसेस. ठीक है, इसमें कॉन्डोम कैथेटर कैन बी यूज्ड इन विच कॉन्डोम इज टाइड इन फ्रंट ऑफ अ सेल्फ रिटेनिंग कैथेटर एंड विद द हेल्प ऑफ वॉर्म सलाइन इट इज इन्फ्लेटेड इन साइड द यूट्राइन कैविटी. ठीक है, टू ब्रिंग अबाउट कंप्रेशन. ठीक है, पर इसमें साइड डिसएडवांटेज क्या है कि इसमें कोई आउटफ्लो चैनल नहीं है, अंदर कितना ब्लड कलेक्ट हो रहा है हमें पता नहीं चलेगा. तो इससे इसके एडवांटेज के लिए हमने क्या यूज करते हैं, देयर इज अ बकरी बलून. ठीक है, बट उसका मेन डिसएडवांटेज क्या है कि इट इज सिंगल यूज बलून एंड द कॉस्ट इज अबाउट 10-15,000, सो नॉट अफोर्डेबल इन द इंडियन सेटिंग्स. ठीक है, इसके अलावा इसमें एक छत्तीसगढ़ बलून और है जो अपने रायपुर छत्तीसगढ़ में मैडम ने बनाया है, डॉक्टर नलिनी मिश्रा ने, कई बार एग्जाम में पूछ भी लेते हैं, तो उसमें शी हैज गिवन अ आउटफ्लो ट्रैक्ट. ठीक है, सो दैट इज क्वाइट रीजनेबल ऑल्सो एंड क्वाइट इजिली मेड. ये तुम लोग कभी यूट्यूब पे देखते हो ना फालतू चीजें, ये भी कभी देखना, छत्तीसगढ़ बलून कैसे बनाते हैं, इट कैन बी इजिली मेड विद द सेल्फ रिटेनिंग कैथेटर एंड अ कॉन्डोम, इट इज वेरी इजिली मेड. तो छत्तीसगढ़ बलून कैन बी यूज फॉर द टेम्पोनेट ऑफ द यूट्राइन कैविटी. देन देयर आर द हीमोस्टैटिक सूचर्स, इसमें कॉमनली यूज होता है एक तो बीलिन सूचर और एक चो सूचर. ठीक है, ये अपन जनरली सिजेरियन सेक्शन में यूज करते हैं जब अपन ने एबडोमन को खोल रखा है. ठीक है, अभी डिटेल में थोड़ा थोड़ा देखेंगे इनके बारे में. देन देयर इज स्टेप वाइज डी वैस्कुलराइजेशन. स्टेप वाइज डी वैस्कुलराइजेशन मीन्स वी आर टाइंग द यूट्राइन आर्टरी, वी आर टाइंग द ओवेरियन वेसल्स and sometimes we are also tying the internal iliac vessels. So stepwise we are devascularizing the uterus. अब devascularize करेंगे तो gangrene हो जाएगा क्या uterus को? नहीं, क्योंकि pelvis में क्या होता है, collateral system होता है. धीरे धीरे क्या होगा, ये जो low pressure वाले collaterals होंगे ना, they will take over and uterus will retain its vascularity. पर अभी ये जो high pressure वाले systems है ये बंद हो जाएंगे तो PPH stop हो जाएगा. Then there is use of interventional radiology. उसमें ये क्या करते हैं कि फीमोरल के थ्रू जाते हैं और यूट्राइन आर्टरी के अंदर एम्बोलाइज कर देते हैं उसको, तो ये ब्लॉक हो जाती है. ठीक है, तो इससे ब्लड फ्लो बंद हो जाता है एंड पीपीएच स्टॉप्स. एंड द लास्ट ऑप्शन इज पेरिपार्टम हिस्टरेक्टमी, कि जो ब्लीडिंग ऑर्गन है उसी को निकाल दो. सो दिस इज द लास्ट ऑप्शन, वी कैन डू अ पेरिपार्टम हिस्टरेक्टमी. सो क्विकली वी विल गो थ्रू दिस. मैकेनिकल मेथड में देयर इज द फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल एम्प्टी द ब्लैडर एंड वी विल डू अ बायोमैनुअल यूट्राइन मसाज. फार्माकोलॉजिकल एजेंट्स ऑक्सीटोसिन, मेथर्जिन, पीजीएफ टू एल्फा,
एंड मेसोप्रोस्टोल. वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट ऑल दिस. ऑक्सीटोसिन के बारे में हमने बात कर ली, अप टू 40 यूनिट्स. मेथेजिन 0.25 मिलीग्राम, पीजीएफ टू अल्फा 250 माइक्रोग्राम एंड मेसोप्रोस्टोल अप टू 1000 माइक्रोग्राम. ये सारी हमने बात कर ली इसके बारे में. यूट्राइन टेम्पोनेट कैन बी डन विद द यूट्राइन पैकिंग और विद द बकरी बलून. सेंगेस्टेकन ब्लैकमोर ट्यूब भी यूज कर सकते हैं, बट छत्तीसगढ़ बलून के बारे में तुमने कहा है यूट्यूब पे देख लेना पूरा कैसे बनाते हैं इसको. इट इज अ वेरी इजी प्रोसीजर एंड इट इज वेरी कॉस्ट इफेक्टिव ऑल्सो. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर होता है वो ये होता है कि इसमें एक आउटफ्लो ट्रैक मिल जाता है, जिससे अंदर जो ब्लड कलेक्ट हो रहा है ना वो भी बाहर निकल जाता है. तो हमें एक्चुअली पता चलता है कि अंदर ब्लीडिंग तो नहीं हो रही. वो जो कॉन्डोम कैथेटर हम यूज करते थे उसमें अंदर कलेक्शन तो नहीं हो रहा है, ये हमें पता नहीं चलता था. देन देयर इज टाइट इंट्रायूटराइन पैकिंग. जो अपने रोलर गॉज होते हैं ना उसको भी अपन यूट्रस में पैक कर सकते हैं कंप्रेशन के लिए. देन देयर आर द कंप्रेशन सूचर्स विच वी टॉक्ड. ये तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं है बिकॉज यू विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड क्लियरली. देयर आर द बीलिंच सूचर्स. इसमें क्या करते हैं, आगे से लूप लेते हैं फिर पूरा पीछे तक जाते हैं, फिर आगे से लूप लेके पीछे तक जाते हैं और एंटीरियर पोस्टीरियर वॉल अपोज हो जाती है, ऐसे करके टाई कर देते हैं. तो ऐसे करके यूट्रस के एंटीरियर पोस्टीरियर वॉल टाई हो जाती है. तो ये हम जैसे सिजेरियन कर रहे हो ना उस टाइम अगर पीपीएच हो तो ऐसे कर सकते हैं. ये दिख रहा है ना, ये आगे से पीछे लूप ले गए, आगे से पीछे लूप ले गए, टाई कर दिया. तो एंटीरियर पोस्टीरियर वॉल ये हो गई तो कैविटी कंप्रेस हो गई. तो इसका भी बेसिक एम कंप्रेशन का है. तो दीज आर नोन एज द बीलिंच सूचर्स. देन देयर आर द चो सूचर्स. इसमें भी कैविटी को कंप्रेस किया है पर इसमें छोटे छोटे चार ब्लॉक सूचर्स ले लिए. ठीक है, आगे से पीछे ले गए और ऐसे ले गए और स्क्वायर शेप में चार सूचर्स लगा दिए. दीज आर नोन एज द चो सूचर्स. बीलिंच सूचर्स एंड चो सूचर्स आर द सूचर्स यूज फॉर मैनेजमेंट ऑफ पीपीएच. व्हेन द एब्डोमेन इज ओपन यू आर डूइंग अ सिजेरियन सेक्शन. स्टेप वाइज डीवैस्कुलराइजेशन, वेदर यूट्राइन आर्टरी इज लाइगेटेड, ओवेरियन आर्टरी इज लाइगेटेड और द इंटरनल आइलेक इज लाइगेटेड टू डीवैस्कुलराइज द यूट्रस एंड टू मैनेज द पीपीएच. लेटर ऑन द कोलैटरल सर्कुलेशन विल टेक ओवर एंड द यूट्रस विल बी प्रिजर्व्ड. इंटरनल इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी, वेयर द पॉलीविनाइल पार्टिकल्स आर इंजेक्टेड एंड द दे विल ब्लॉक द यूट्राइन आर्टरीज एंड दे विल डिक्रीज द ब्लड सप्लाई ऑफ द यूट्रस एंड द यूट्रस कैन बी प्रिजर्व विदाउट रिमूविंग द यूट्रस. दिस इज डन विद द हेल्प ऑफ द इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी. देन देर इज द पेरीपार्टम हिस्टेरेक्टमी, वेयर वी विल रिमूव द uterus along with the cesarean section or after normal delivery also we can do a laparotomy and we can remove the uterus. Of course we will preserve the ovaries because most of the time they are going to be very young patients. Delivery ke baad hua hai to young patients hi honge. We will preserve the ovaries and sometimes subtotal hysterectomy bhi karni padti hai, cervix bhi chhodni pad jati. Kyun? Kyunki postpartum hemorrhage hua hai, patient bahut hi unstable hai, generally shock mein hoti hai, last resort mein karte hain hysterectomies. So sometimes total hysterectomy is done and sometimes supra cervical or subtotal hysterectomy is done to save time and do a quick hysterectomy because बहुत लंबे time तक patient under anesthesia नहीं रह पाती है, बहुत लंबा अपन procedure नहीं कर पाते. तो total और subtotal hysterectomy is done for the life saving measure. ठीक है, these are the life saving surgeries. PPS drill, we have already discussed everything. Ask for help, assess and resuscitate, most important. IV fluid शुरू करो, उसके बाद blood arrange करो, massage the uterus, give oxytocin, shift to OT. If there is any trauma, then you have to manage that. You have to compress the uterus, give massage, do packing, do the balloon compression, whatever is possible. If not responding to that, we have to do the devascularization. If the facilities are available, we can use the interventional radiology and do the embolization of the uterine artery. And if everything fails, the last resort is the subtotal hysterectomy. Okay? That is all for postpartum hemorrhage. Thank you.